क्या गाड़ी चलाते समय जब उसमें ब्रेक लगाते हो तो आपकी गाड़ी की ब्रेक में से आवाज आती है? अगर आवाज आती है तो ये दो मुख्य कारण हो सकते हैं। चेक जरूर से कर लेना, वरना किसी दिन रास्ते पे खड़े रह जाओगे। सबसे पहले जरूर से चेक करना कि आपकी गाड़ी में लास्ट टाइम आपने ब्रेक पैड कब डलवाए थे। अगर नहीं पता है तो मैकेनिक के पास जाके चेक करवाना। अगर खराब है तो ब्रेक पैड को चेंज कराओ। बहुत से केस में ब्रेक रूटर्स भी खराब हो जाते हैं, उनमें गैप्स आ जाती हैं, बहुत सारी लाइंस पड़ जाती हैं, तब भी आवाज आ सकती है। तो अगर ब्रेक पैड्स आप टाइम से चेंज करते रहोगे तो ब्रेक रूटर्स खराब नहीं होंगे। एक एक्स्ट्रा टिप, अगर आप अपनी गाड़ी में ब्रेक ऑयल है उसको समय से चेक करते रहेंगे, चेंज करते रहेंगे, तो वो चीज बहुत ज्यादा अच्छी बनी रहेगी। गाड़ी को दौड़ाना अलग बात है, पर उसको समय पर रोकना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ब्रेक्स के लिए इतना जरूर से करना, और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से